उर्वसी रामधारे सिंग दिनकर एक अंस स्वर्प कुमार मुकुल पुरुर्वा कौन है अंकुस इसे मैं भी नहीं पहचानता हूँ पर सरोवर के किनारे कंठ में जो जल रही है उस्त्रिसा उस वेदना को जानता हूँ आग है कोई नहीं जो सांत होती और खुल कर खेलने से भी निरंतर भागती है रूप का रसमे निमंत्रन या कि मेरे ही रुधिर की वहनी मुझको सांती से जीने न देती हर घड़ी कहती उठो इस चंद्रमा को हाथ से धर कर निचोडो पान कर लो यह सुधा मैं सांत हूँगी पर नहीं आगे कभी उध्वरांत हूँगी किन तुरस के पात्र पर जो ही लगाता हूँ अधर को घूट या दो घूट पीते ही न जाने किस अतल से नाद यह आता हैं मंगें बाहूं का पास हो जाता सिथिल है अब प्रतिव में फिर उसी दुरगम जलधी में डूब जाता फिर वही अद्विगनी चिंतन फिर वही पिछा चिरंतन रूप की आराधना का मार्ग आलिंगन नहीं तो और क्या है सनेह का सौंदर एको उपहार रस्चुमन नह पंथ हो सौंदर्य की आराधना का व्यों में यदि सुन्न की उस रेख को पहचान लूँ पर जहां तक भी उड़ू इस प्रस्न का उत्तर नहीं है मृत्ति महदा कास में ठहरे कहां पर सुन्न है सब और नीचे भी नहीं संतोस मिट्टी के हिर्दे से दूर होता ही कभी पर नहीं है इस विथा को जेलता कास की निसीमता में घूमता फिरता विकल्व ब्रांत पर कुछ भी नपाता प्रस्न को कढ़ता गगन की सुन्नेता में प्रस्न जो कढ़ता गगन की सुन्नेता में गूंज कर सब और मेरे ही स्रवन में लौट आता और इतने में मही का गान फिर देता सुनाई हम वही जग हैं जहां पर फूल खिलते हैं दूब है सया हमारे देवता की पुष्प के वे कुण्ज मंदिर हैं जहां सीतल हरित एकांत मंडप में प्रकृति के कंटकित यूती यूक सचंद मिलते हैं इन कपोलों की ललाई देखते हो और अधरों की हसी यह देश लत्फुस्पा भरन से स्वर्न की प्रतिमा कला के स्वपन साचे में ढली सी यह तुम्हारी कल्प ना है प्यार कर लो रूप सी नारी प्रकृति का चित्र है सबसे मनोहर ओ गगंचारी यहां मदुमास छाया है भूमी पर उतरो कमल कर पूर कुमकुम से कुटुज से इस अतुल संदर्य का सिंगार कर लो गीत आता है मही से या कि मेरे ही रुधिर का राग यह उठता गगं में बुलबलों सी फूटने लगती मधुर स्मृतियां हिवदे में याद आता है मधिर उल्लास में फूला हुआ बन याद आते हैं तरंगित अंग के रोमांच कमपन स स्वर्न वर्ना वल्लरी में फूल से खिलते हुए मुख याद आता है निसा के जौर में उनमाद का सुख कामनाएं प्रान को हिलकोरती हैं चुमनों के चिन्न जग उठते तचा में फिर किसी का सपर्स पाने कोत्र साचितकार करती मैं नरुक पाता कहीं फिर लोट आता पिपासित सुनि से साकार सुस्मा के भुवन में युद्ध से भागे हुए उस वेदना विहुवली वक्सा जो कहीं रुकता नहीं बेचैन जागिरता कुंठितीर सा सीरे प्रिया की गोद में छूमता हूँ दूब को जल को प्रसूनों पल्लवों को वल्लरी को बाह भरूर से लगाता हूँ बाल को सा मैं तुम्हारे वक्ष में मुह को छिपा कर निंद की निस्तबता में डूब जाता हूँ नींद जल का स्रोत है चाया सगन है नींद से आमल मेग है सीतल पवन है किन्तु जग कर देखता हूँ कामनाय वर्तिकासी बल रही हैं जिस तरह पहले देश में चलना पड़ा हो फिर छुदित कोई अतिती आवाज देता फिर अधर पुट खोजने लगते अधर को कामना चूकर तुचा को फिर जगाती है रेंगने लगते सहस्त्रों सांप सोने के रुधिर में चेतना रसकी लहर में डूब जाती है और तब सहसा नजाने ध् पर सत ही रहता नहीं यह ग्यान तुम कविता कुसुम या कामिनी हो आरती की जियोती को भुज में समेटे मैं तुम्हारी और अपलक देखता ये कांत मन से रूप के उदगम अगम का भेद गुनता हूं सांस में सौरब तुम्हारे वर्न में गायन भरा है सिंचता हूं प्र किस लोक में हूं कौन है यह वन सघन हर्यालियों का जूमते फूलों लचकती डालियों का कौन है यह देश जिसकी स्वामिनी मुझको निरंतर वारुनी की धार से नहला रही है कौन है यह जग समेटे अंक में जो अला मुखी को चांदनी चुमकार कर बहला रही है कौम उदी के इस सुनहले जाल का बल तोलता हूँ एक पल उड़ दिन होने के लिए पर खोलता हूँ पर प्रभंजन मत है इस भाती रस आमोद में उड़ न सकता लोट गिरता है कुसम की गोद में तूटता तोड़े नहीं यह किसलेयों का दाम फूलों की लड़ी जो बंद गई खुलती नहीं है कामनाओं के जखोरे रोकते हैं राह मेरी खींच लेती है तरिसा पीछे पकड़ कर बाह मेरी सिंधु सा उद्दाम अ परमपार मेरा बल कहा है गुझता जी सक्ति का सर्वत्र जैजैकार उस अटल संकल्प का संबल कहा है यह सिलासा वक्ष यह चटान सी मेरी भुजाएं सुर्ज के या लोक से दीपित सम्मुन्नत भाल मेरे प्रान का सागर अगम उत्ताल उच्छल है सामने टिकते नहीं वनराज परवत डोलते हैं कापता है कुंडली मारे समय का व्याल मेरी बाह में मारुत गरुड गजराज का बल है मरत मानों की विजय का तुर्ज हूँ मैं उर्वसी अपने समय का सुर्ज हूँ मैं अंधतम के भाल पर पावक जलाता हूँ, बादलों के सीस पर स्यंदद चलाता हूँ, पर नजाने बात क्या है, इंद्र का आयुध पुरुष जो झेल सकता है, सिंग से बाहें मिला कर खेल सकता है, फूल के आगे वही असहाय हो जाता, सक्ति के रहते हुए निरुपाय हो जात विद्ध हो जाता सहजवंकिम नयन के बान से, जीत लेती रूप सी नारी उसे मुस्कान से, मैं तुम्हारे वान का बिंधा हुआ खग, वक्ष पर धरसी समरना चाहता हूँ, मैं तुम्हारे हाथ का लेला कमल हूँ, प्रान के सर में उतरना चाहता हूँ, कौन कहता है तुम व्यग्र व्याकुल प्रान भी विस्राम पाते हैं मरते नर को देवता कहना मिर्सा है देवता सीतल मनुज अंगार है देवताओं की नदी में ताप की लहरे न उठती किन्तु नर के रक्त में जौला मुखी हुंकारता है घुरनिया चिंगारियों की नाचती है नाचते करदहन के खंड पत्तों से हवा में मानों का मन गले पिगले अनलकी धार है चाहिए देवत्व पर इस आग को धर्दू कहां पर कामनाओं को विसर जित व्यों में कर दू कहां पर वहनी का बेचैन यह रसकोस बोलो कौन लेगा आग के बदले मुझे संतोस बोलो कौन देगा फिर दिसाय मौन फिर उत्तर नहीं है प्रान की चिरसंगनी यह वहनी इसको साथ लेकर भूमी से आकास तक चलते रहो मरत नर का भाग जब तक प्रेम की धारा न मिलती आप अपनी आग में जलते रहो एक ही आसा मरुथल की तपन में वो सजल का दंब नी सर पर तुम्हारी ग्रीव के नेचे तुम्हारी बाँ है इन प्रफुलित प्रान पुस्पो में मुझे सास्वत तरंदो गंध के इस लोक से बाहर न जाना चाहता हूं मैं तुम्हारे रक्त के कन में समा कर प्रार्थना के गीत गाना चाहता हूं